अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल करम से हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। तो गवादर में ये है हमारा डे 2। वैसे ये व्लॉग डे 2 है, लेकिन हमने 2-3 दिन रेस्ट करने के बाद घूमने का प्लान बनाया था। सुबह उठे तो हमने नाश्ता किया, और ये जो व्यू है ये मेरी खाला के घर के पास का इतना प्यारा व्यू आ रहा था। तो बस आज हमने घूमने जाने का प्लान बनाया था। तो फिलहाल तो हमें खाला की फ्रेंड ने दावत पे बुलाया था, हम लोग वहाँ जा रहे थे। हमारे में बहुत ज़्यादा समंदर है, मीन्स क्रिस्टल बीच है और बहुत ज़्यादा समंदर है। अगर मैं वहाँ पर भी गई तो मैं वहाँ लास्ट में व्लॉग बनाऊंगी। ये जो गवादर सिटी है वो आधे से ज़्यादा वहाँ पर समंदर है। यहाँ पर ज़्यादा समंदर इसलिए है क्योंकि यहाँ ज़्यादा फिशिंग होती है, और फिशिंग की एक्सपोर्ट इंपोर्ट भी होती है। तो हम बलूचिस्तान आए हैं तो हमने बलूची कल्चर ड्रेस भी पहना था, क्योंकि जैसा देश वैसा भेस। ये यहाँ पर खाला की फ्रेंड के पास हमने खाना वगैरह खाया। फिर उनके पास ही घर के मेरी कज़न की फ्रेंड का घर था, तो उन्होंने भी हमारी दावत की थी, तो हम उनके घर गए थे। फिर हम सब मिलकर समंदर भी गए थे साथ में, और यहाँ पर इतना सुकून था, इतना प्यारा व्यू था। ये दिल ही नहीं चाह रहा था कि यहाँ से इंसान वापस जाए। और ये इतना प्यारा सनसेट, तो फिर हमने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया यहाँ पर। फिर हम वापस अपनी कज़न की फ्रेंड के घर पर चले गए थे। उन्होंने हमारी दावत वगैरह की थी, तो हमारे लिए सब कुछ सर्व वगैरह किया, तो बहुत ही हमने एंजॉय करके खाया। फिर यहाँ से हम खाला वालों की फ्रेंड के घर पर गए थे, जिन्होंने दावत की थी, और उनके घर से इतना प्यारा व्यू आ रहा था। और गवादर में ज़्यादातर समंदर, पहाड़, यहाँ की हर चीज़ आपको ऑब्सेस्ड करेगी। तो दावत वगैरह सब हो गई थी, और फिर शाम हो गई थी, तो हम लोग अपने घर की तरफ निकले। रास्ते से हमें कुछ घर की चीज़ें वगैरह लेनी थी, वो सब लिया, और मैंने अपने लिए मिल्क शेक लिया। और घर पर गए तो मगरिब हो चुकी थी, नमाज वगैरह पढ़ी, और फिर मैं व्लॉग नहीं बना पाई, बस रात हो गई थी, तो रात का खाना वगैरह खाया। तो बस यहीं तक था आज का व्लॉग। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।